देखो गाइस, पेड़ पे कमेड़ी ने अंडे दिए और थोड़े दिन में यहाँ पे बच्चे निकालेगी। फिर मैं आपको इसका वीडियो बना के दिखाऊंगा। देखो, वो देखो उड़ के चली गई। ये देखो गाइस, 2 अंडे दिए हुए हैं। इसमें से आपको बच्चे निकाल के दिखाएंगे। ये देखो, बेर भी लगे हुए हैं इसके ऊपर।